अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्या हो गया भाई? क्या करा? क्या हो गया? तबीयत खराब हो रही है यार। तभी क्या हो गया? तो बहुत ज्यादा डरा है। और क्या वो लग गया क्या? बैक्टीरिया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को यार गलती हो गई। सॉरी यार। यार छींक आ रही छींक। ये फंस गया सीएम। अरे छींक आ गई बहुत तेज। ना पता नहीं क्या बस कर। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पे। यार छींक आ गई बहुत तेज। अरे छींक आ रही बहुत तेज यार। गर्मी ज्यादा हो रही है ना, तबीयत खराब हो रही है इस वजह से। मेरा तो गेम बचाना है। यार तबीयत खराब हो रही है आज, गर्मी ज्यादा हो रही है। हाँ यार भाई तबीयत खराब हो रही है ना बहुत आज। ज्यादा खराब हो रही है। सॉरी। हाँ भाई कैसी लगी? आगे स्वाद प्रैंक हो गया आपके साथ। अरे यार स्नीजिंग हो रही है, तबीयत खराब हो रही है, गर्मी ज्यादा है ना। क्या हो गया? ऊपर होगा क्या? सॉरी यार। क्या दोस्त? आदमी तो ठीक ही हो। मैंने सॉरी यार, हम तो प्राइवेट बना दे। डर गया यार, तबीयत खराब हो गई यार, आज गर्मी ज्यादा हो रही है। ਹੱਸਦੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ। बिल्कुल सही। ठीक आ रही यार। यार तबीयत खराब हो गई आज, गर्मी ज्यादा लग रही हो रही है। गर्मी ज्यादा हो रही है ना, तबीयत से खराब हो गई थी, आ रही बहुत यार तबीयत खराब होगी।
कैसी लगी आगे स्वाद इधर आ ना मेरा बच्चा, तू इधर आ। तबीयत खराब हो रही है ना।